ये आदमी पुराने पेड़ों के बड़े तनों को तराश कर उन्हें उन डॉग्स की शक्ल में बदल देता है जो अब इस दुनिया में नहीं है। वह इतनी बारीकी से काम करता है कि लोग अपने प्यारे डॉग को फिर से देख और महसूस कर सकते हैं। हर छोटी डिटेल इतनी खूबसूरती से बनाई जाती है कि डॉग बिल्कुल असली जैसा लगता है। सबसे खास बात यह है कि उसने एक बेंच भी बनाई जिसमें डॉग की आकृति थी। इसका मतलब यह था कि मालिक उस पर बैठकर अपने डॉग को पास महसूस कर सके। ये सिर्फ एक कला नहीं बल्कि अपने प्यारे दोस्त को याद करने का खास तरीका है।